दोस्तों आप बहुत ज़्यादा रिंगटोन का शौकीन है दोस्तों, तरह तरह की रिंगटोन आप अपने फ़ोन में चेंज करते रहते हो दोस्तों। मैं ऐसी रिंगटोन के बारे में आपको बताने वाला हूँ दोस्तों। देखने वाले लोग दोस्तों इतना जलेगा आपसे कि दोस्तों वो आपसे ज़रूर पूछेगा कि भाई कौन सी रिंगटोन का इस्तेमाल करते हो, हमें भी बताओ। तो चलो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। तो दोस्तों इस तरह का एप्लीकेशन का लोगो रहेगा दोस्तों, यहाँ पे देख लो। इस एप्लीकेशन को मैं आपको बताऊँगा कहाँ से डाउनलोड करना, कैसे करना। तो दोस्तों यहाँ पे देख दो, तो इसे ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो इस वाले आइकन में आपको क्लिक करना है सिंपली। इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो बैग आ जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पर रिंगटोन लिखा हुआ है। तो सिंपली इस वाले आइकन में आपको क्लिक करना है रिंगटोन में। रिंगटोन में क्लिक करने के बाद दोस्तों इतना मस्त रिंगटोन आता है दोस्तों, आप सोच भी नहीं सकते। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो बॉलीवुड। तो सिंपली यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ बॉलीवुड का रिंगटोन कितना बढ़िया बढ़िया है दोस्तों। मैं यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों कितना बढ़िया रिंगटोन है। तो दोस्तों आपने देखा होगा दोस्तों कितना बढ़िया बढ़िया रिंगटोन है दोस्तों। यहाँ पे बॉलीवुड का सारे रिंगटोन है दोस्तों, बेहतरीन बेहतरीन रिंगटोन है दोस्तों। आपको पंजाबी रिंगटोन चाहिए था दोस्तों, मैं वो भी बताऊंगा। पंजाबी रिंगटोन के बारे में भी बताऊंगा दोस्तों। यहाँ पे बहुत बेहतरीन बेहतरीन रिंगटोन पंजाबी है दोस्तों। यहाँ पे सारे फाइल में यहाँ पे रिंगटोन ही है दोस्तों। लव का चाहिए दोस्तों, लव का रिंगटोन है। सारे फाइल में रिंगटोन ही रिंगटोन है दोस्तों। इतना बढ़िया बढ़िया रिंगटोन है दोस्तों, आप सोच भी नहीं सकते दोस्तों। जरूर एक बार एप्लीकेशन को डाउनलोड करके आप ट्राई करो दोस्तों। आपको मैं पंजाबी रिंगटोन का आप शौकीन होते हो तो मैं पंजाबी रिंगटोन भी आपको दिखाता हूँ। इतना बेहतरीन बेहतरीन रिंगटोन आता है दोस्तों कि आप सोच भी नहीं सकते हैं दोस्तों। इतना यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों। इसको आप मैं इस वाले रिंगटोन को मैं चला कर दूँगा तो इतना इतना बेहतरीन रिंगटोन है दोस्तों, आप सोच भी नहीं सकते हो। तो दोस्तों आपको कितना बेहतरीन बेहतरीन रिंगटोन हम मिला है दोस्तों। यहाँ से आपको डाउनलोड कर लेना है दोस्तों अपने फ़ोन में सेट करने के लिए दोस्तों। सिंपली आपको इस वाले आइकन में क्लिक करना है। इस वाले आइकन में क्लिक करने के बाद दोस्तों एनसीईआरटी की सभी किताबें, वो भी हिंदी में, यानी कक्षा 6वीं से 8वीं तक की इस वाले आइकन में क्लिक जैसे करेंगे दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो आप अपने फ़ोन में रिंगटोन सेट करते हो। किसी में भी आप अपने जो सिम है दोस्तों उसको सिम को चुन करके दोस्तों आप अपने फ़ोन में लगा सकते हो दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हो कितना बेहतरीन बेहतरीन रिंगटोन है। तो दोस्तों ज़रूर एक बार इस एप्लीकेशन को यूज़ करो दोस्तों। आपको देशभक्ति रिंगटोन चाहिए तो दोस्तों यहाँ पे देशभक्ति वाले भी रिंगटोन मिल जाएगा दोस्तों। तो बेहतरीन बेहतरीन रिंगटोन है दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हो कितना बढ़िया बढ़िया रिंगटोन है। तो दोस्तों वीडियो पसंद पड़ा है तो दोस्तों वीडियो को कर दो लाइक। चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूल। देख रहे हो दोस्तों उस वीडियो का टाइटल में चेक करना, क्लिक करना दोस्तों। इसे है टाइटल, इसमें आपको सिंपली क्लिक करना। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो ब्लू कलर का एक लिंक रहेगा दोस्तों। इसको इस एप्लीकेशन का लिंक है दोस्तों, सिंपली आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने का